Hello kids, how are you? I hope that you will be fine and happy. Today we will read this chapter 4, Sound of E. Okay, let's start now this chapter. चलिए पढ़ते हैं जिसे NET net, GET jet, WET wet. Okay, next friend, HEN hen, DEN then, TEN then. ओके ना फोनिक ड्रिल्स हैं हमारे पास EN वाले, जैसे MEN मैन, HEN हैन. ओके, नेक्स्ट है ED, जिसे RED रेड, WED वेड. ओके, नेक्स्ट है ET वाले वर्ड है हमारे पास WET वेट, PED wet. नेक्स्ट है EG वाले LEG led, BEG bad. END वाले है BEND bend, LEND land. ओके, नेक्स्ट है ENT वाले BENT bend, RENT rent. ओके, चलिए अब आगे है. नाउ किड्स, सम मोर पार्ट्स you have your read out. Okay, you have to yourself. Okay, now kids, this chapter will be completed and next we do the exercise. Okay, activity station है हमारे सामने. Look at the pictures, shuffle the letters to make the correct word and write it in the boxes. यहाँ पर kids आपको पिक्चर दी गई है, उन पिक्चर्स में वर्ड भी दिए गए हैं, लेकिन वो वर्ड्स कैसे हैं, आगे पीछे है, उनका कोई क्रम नहीं है. चलिए अब इनको हम सीक्वेंस में लगाते हैं. जैसे आपको पिक्चर क्या दिख रही है, बैड. क्या लग रहा है, बैड. तो बैड का लिखेंगे BED बैड. ओके, नेक्स्ट क्या है, डैन, गुफा. तो DEN डैन. नेक्स्ट है वैब, तो WEB वैब. ओके, चलिए आगे है, हमारे सामने इमेजेस है. हैन, तो HEN हैन. फिर कैसा कलर है, रेड, RED रेड. नेक्स्ट है नेट, NET नेट. आगे है शर्ट है जो बारिश में गीली हो गई, उसे कहते हैं वेट, WET वेट. नेक्स्ट है निप, पेन, PEN पेन. ओके, चले आगे है टैन, TEN टैन. ओके kids, now kids, this chapter will be completed. I hope that you understood well. Thank you. Have a nice day.